गाइस आपने हाथी को रोते हुए ज़रूर देखा होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि हाथी की आँख की पुतलियाँ जल्दी ही सूख जाती है, जिस वजह से वह अपनी आँख की पुतलियाँ हिला नहीं पाता। अपनी आँख की पुतलियाँ हिला सके उसके लिए उन्हें नमी की ज़रूरत पड़ती है, और इसी कारण उनकी आँख में एक लिक्विड पदार्थ सप्लाई होता है, और जिसका सप्लाई अधिक होने से वह आँख से बाहर आ जाता है, और इसे हम कई बार आंसू समझ बैठते हैं। तो कैसा लगा आपको इफेक्ट जानकर? और भी ऐसी इफेक्ट भरी वीडियो के लिए मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन ज़रूर ऑन कर दें।